ते जयोस्तु ते जयोस्तु ते श्रीमहन्मङ्गले शिवास्मरे शुभरे श्रीमहन्मङ्गले शिवास्मरे शुभरे स्वतन्त्रते भगवती त्वामहं यशोधुनां वन्दे जयोस्तु ते जयोस्तु ते इंजीनियर मैक्विन की निगरानी में शुरू हुआ। यूरेनस मक्विन, आपकी जांच पूरी हो गई? यस सर, हमने पूरा टापू का मुआयना कर लिया है। तो आपके हिसाब से जेल कहाँ बनेगी? मेरा राय में जेल इसी जगह बने जो अच्छा रहेगा सर। इस पहाड़ी पर? यस सर, हम इस पहाड़ी को ईस्ट का तरफ ऊपर से काट कर समुद्र से 60 फीट की ऊंचाई पर मैदान बना देगा। इससे जो फायदा होगा, जेल के लिए जगह निकलेगा और पहाड़ी खाते से जो मिट्टी निकलेगा उससे हम नीचे का दलदल को भरकर ऑफिसर्स के लिए टेनिस एंड क्रिकेट खेलने का मैदान, इवन जिमखाना क्लब भी बना सकता सर। तय हुआ कि 5 लाख रुपए की लागत से पोर्ट ब्लेयर की इस पहाड़ी पर जेल। दिल्ली दरबार उधर देखो उधर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, टाटा।